गोभी के साथ पकौड़ी तैयार है। आ जाओ खा लो। आ जाओ। हम और आप लोग लगे रहते हैं, सुबह आना शाम को जाना, टाइम नहीं, बच्चों के लिए भी टाइम नहीं, अपने लिए भी टाइम नहीं, अपने लिए भी टाइम निकालना जरूरी। तो गाइस यहाँ पे हमने कर लिया अपना टेंट सेटअप, जैसे कि आप देख रहे हो। और गाइस ब्रिजेश को भूख लग गई है, तो अभी हम बना रहे हैं मैगी। तेरे पानी भरता हूँ। दियाना तीन की थी नीचे ही गई है देखा लगा वो एक कपड़ा एक इनका कितने आधा के लिए आधा नहीं, कम लगा में बस देखा। कलरफुल मैगी गाइस। बटर मार के बटर मार के। थोड़ा पानी ज़्यादा हो गया, ब्रिजेश निमोरिया ने बोला था पानी ज़्यादा डाल मैंने दो, नहीं बोला था पानी ज़्यादा गिरने इसलिए मैंने तो बोला था। हम कहीं भी कूड़ा नहीं फेंकते हैं गाइस। जितना कूड़ा होता है इकट्ठा हम एक पन्नी में डाल के वापस ले जाते हैं। कहीं भी डस्टबिन होगा रास्ते में तो वहाँ पे डाल देंगे। लो गाइस एंजॉय करो, भाई के लिए भी ला कुछ जुगाड़। याद दे यार। ले दोस्त चम्मच दे। ले लेता पत्थर को। बस ठीक है, नमक मिले। ठीक है। मज़ा आ गया। तो गाइज हमारे साथ भैया भी हैं। छोटू हाय बोल कैमरे में। हाय। गाइस 6:30 बज गए हैं। अभी देखिए चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा है। वो मेरे बैक साइड में वो लाइट आप देख रहे हैं, वो चक्राता की जली हुई है। तो अभी हम बनाएंगे पकौड़ी। तो जल्दी से प्याज की और आलू की पकौड़ी बनाएंगे। मिर्च काटनी है, प्याज काटना है, और उधर हमने किया है, इस पे बनाएंगे लकड़ियों के माध्यम से। तो चलिए करते हैं रेडी।
होगा। सारे बनाओ। सर्दी में खराब होके और तेरा पकड़ने वाला हो रहा, मैं एक जुगाड़ कर देता हूँ तेरे लिए। पकड़ने वाला अपने पास कुछ खोदने का जुगाड़ है क्या? रहने दे, चल जाएगा काम। है, कर देते हैं, गीले गीले रहा ना है कुछ। लकड़ी या रील पलटी इसको, पलट पलट थोड़ा वो कम गिरा तू स्टेशन थोड़ा सा। ठीक है, कमी ज़्यादा तो ज़्यादा हो जाएगी। भी कर लो मैगी एक नंबर है भाई। यो क्या लगा दिया? भट्टी पे भी चढ़ा कर हैं, सब कुछ एक नंबर है। तो गाइस गाइस कॉफी बन के तैयार है। अब की बार गिलास भूल गए घर तो पे ही, इस वजह से प्याली में नहीं पड़ रही। इस वजह से प्याली में ही पीनी पड़ रही है। और ये है कॉफी के साथ कॉफी पकौड़ी। के साथ पकौड़ी तैयार है, आ जाओ खा लो। आ जाओ। और साथ में कैंप फायर, धुआं थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है। इसके साथ छोटी भी है दोस्तों, वाह जी वाह, किसी की नज़र ना लगे हमारे हाथों का। पकौड़ी और इसमें बिल्कुल एक्यूरेट है ना, मीठा मीठा एक्यूरेट है बिल्कुल, मज़ा आ गया। गाइस मज़ा में ज़िंदगी एकदम मस्त, बिल्कुल मज़ा आ रहा है। बस धुआं परेशान कर रहा है थोड़ा सा। अभी थोड़ी देर पहले जब हमने आग नहीं जलाई थी तो हमें ठंड लगने लग गई थी, लेकिन यहाँ बैठ के बिल्कुल इंजॉयमेंट हो रहा है, मज़ा आ रहा है बिल्कुल। और साथ में करारी पकौड़ियाँ और साथ में कॉफ़ी के बाउल। बाउल में कॉफ़ी कभी किस्मत वालों को मिलते हैं, वो भी पहाड़ी पे। मज़ा आ गया दोस्तों, ज़िंदगी का असली मज़ा यही है बस, बाकी सब मिथ्या है, झूठ है। मोह माया के चक्कर में हम और आप लोग लगे रहते हैं, सुबह आना शाम को जाना, टाइम नहीं, बच्चों के लिए भी टाइम नहीं, अपने लिए भी टाइम नहीं। हाँ, ऐसी भाग दौड़ में हम लोग ज़िंदगी जीना भूल जाते हैं। तो अपने लिए भी टाइम निकालना ज़रूरी है, जो मैंने आज फील किया है रियलिटी में। लेकिन उसके लिए डेस्टिनेशन भी अच्छी होनी चाहिए आपके लिए, कोई डिस्टर्ब करने वाला ना हो। कहीं जो टूरिस्ट पैलेस है उससे थोड़ा दूर आओ, अकेले में रहो, खाओ बना के अपने हाथ से और इन्जॉय करो। दोस्तों
पकौड़ी थोड़ी ज़्यादा बन गई यार, कोई एक आध और बंदा होता तो मज़ा आ जाता। ये देखिए गाइस, कॉफ़ी ठंडी हो गई थी, साथ के साथ कैसे गर्म हो रही है। गर्म भी की जा रही है। थोड़ी सी मन्ने भी देते भाई, थोड़ी सी तन्ने भी देंगे भाई। मेरी थोड़ी सी ठंडी हो। इसने तेज चला। चाय से बढ़िया तो कॉफ़ी लगी हमें हैं। लास्ट ट्रिप में भी कॉफ़ी अच्छी, अपना 2 गिलास भर के बनाओ प्योर दूध के और मज़े से पियो। मुझे तो पता नहीं दोस्त कहाँ का दूध है ये, शायद लग रहा पहाड़ी का ही है, पहाड़ी एरिया का ही, अलग ही तरीके का है, बिल्कुल मज़ा आ रहा। और वैसे फुल क्रीम नहीं दिया हाँ, है मिल्क, लेकिन फिर भी फुल क्रीम से भी ज़्यादा गाढ़ा है। जाकर भाई वाह जी वाह। ब्रजेश जी शकरकंदी दबा दी है हमारे चूल्हे में, और सुबह जब उठेंगे तब उठ के सिर्फ खानी रहेगी। अगर कुछ बचेगा तो इसमें तो सिर्फ खानी रहेगी। उठ के नाश्ते में शकरकंदी खा लेंगे और चाय बना लेंगे, उसके बाद लग जाएंगे एडिटिंग में, क्योंकि वीडियो बनाने के साथ साथ वीडियो एडिट भी करना ज़रूरी है। तो इस व्लॉग को यहीं तक रखते हैं। हाँ जी ब्रजेश जी। हाँ जी, हाँ जी, बने रहे हमारे साथ, क्योंकि हम लोग ऐसे ही घूमते रहेंगे, आप लोगों को घुमाते रहेंगे। ऐसे ही फैंटास्टिक, बढ़िया इंटरेस्टिंग वीडियो आती रहेगी, एडवेंचर। बाय।